पवन जी, आपके फरमाइश पर प्यारा सा रिंगटोन है। रिंगटोन आपको पसंद आएगा तो इस वीडियो को कमेंट में अपना नाम लिखकर ज़रूर मेंशन कीजिएगा। तो चलिए पवन जी, आपके लिए रिंगटोन स्टार्ट करते हैं। अगर किसी को भी अपने नाम का रिंगटोन बनवाना है तो अपना नाम कमेंट में लिखें, हम आपके लिए रिंगटोन बना कर देंगे। तो पवन जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। मिस्टर पवन, आपका कॉल बज रहा है, प्लीज़ एक बार कॉल उठाकर बात करें। मिस्टर पवन जी, कोई आपको बार बार कॉल किए जा रहा है, एक बार नहीं आपके पास बार बार कॉल लगा रहा है। प्लीज़ एक बार कॉल उठाकर बात करें और जाने कौन आपको कॉल कर रहा है। मिस्टर पवन, प्लीज़ पिक अप द कॉल।